हेलो गाइस, दिस इज शरवण ठाकुर और आज का हमारा बेसिक है द ट्रेन। हाउस का बेसिक है, स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे ताकि आपको आए और आप भी इसे एंजॉय कर सको। तो ठीक है, शुरू करते हैं हम आज की क्लास। लेट्स गो। 1 2 3 4 5 6 7 8। तो देखिए, हमें सबसे पहले क्या करना है, राइट पैर से स्टार्ट करेंगे। राइट पैर को आगे टैप करना है ऐसे, ओके, लाइक दैट। और इसका 2 स्टेप करना है लाइक दैट। एक बार जैसे देख लीजिए, 1 2, ओके। दोनों पैर क्या करेंगे, एक एक करके 1 2 1 2 1 2 1 2। एक बार ऐसे देख लीजिए, 5 6 7 गो, 1 2 1 2। बिल्कुल सिंपल है। 5 6 7 गो, 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8, ओके। तो ये हमने बिल्कुल स्टिफ नहीं करना है, लाइक दैट, ऐसे नहीं करना है, ओके। इसमें हमारा ये टोज आगे को ऐसा टच करेंगे, बॉडी अप देन वापस डाउन, बॉडी अप देन वापस डाउन। इसमें हमने क्या करना है, हल्का सा नी को ऐसा डाउन रखना है स्टार्ट करने से पहले, ओके। 1 एंड 2 एंड ब्रेक करते करते अब जब हमारा टोज आगे लग रहा है तो बॉडी को अप करना है ऐसे, और जब पीछे वापस आ रहा है तो बॉडी को नीचे, आई मीन नी को हल्का सा बेंड करना है। सामने टोज रखते हैं, बॉडी को अप लाइक दैट। 5 6 7 गो, 1 2 3 4 5 6 7 8, ओके। तो इसको भी हमने डबल पंप करना है, डबल टैप करना है, तो अभी इसको डबल टैप करेंगे। देखिए, 2 बार टैप करना, 1 2, और इसमें बाउंस करके, आई मीन हमने उछल के टोस को रखना है, टच करके वापस ऐसे टैप करना है, ओके। 1 2, 1 2, 1 2। अभी इसे पैर एक्सचेंज करेंगे, लेफ्ट पैर आगे आएगा हमारा लाइक दैट। फर्स्ट टच किया, उठाया, वापस टैप किया, ओके। एक और देखिए, 1 एक बार स्टेप से देख लीजिए, राइट से स्टार्ट करते हैं। 1 2, टच करके उठाना है, देन वापस टैप करना है। सो बेसिकली 2 बार टैप करना है हमें। 1 2। इसके बाद इसे करते हैं 3 4, सेम है। तो उसको टच किया, उठाया, टैप किया, कंटिन्यू इसको करने कैसे, 1 2 1, ओके। 5 6 7 गो, 1 2 3 4 5 6 7 8। एक बार फ्रंट से देखिए, 5 6 7 गो, 1 2 3 4 5 6 7 8। और जब ये हम करेंगे तो इसमें हमारा बाउंस होता है, जो कि ऊपर को आएगा, ऊपर को बाउंस, ऊपर को हमने बाउंस करना है, चलेंगे साथ, ठीक है। ऐसे टच करने हमारा ऊपर आता है, वापस टैप लाइक दैट। मेक श्योर ये आपको आया होगा। तो इसे हम फास्ट करते हैं एक बार, काउंट पे 5 6 7 गो, 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8। और इसमें हाथों को हमने अपोजिट चलाना है लाइक दैट, ऐसा, ओके। अभी बार अगर राइट पैर आ गया तो
ऊपर की तरफ होगा और लेफ्ट आ गया तो राइट हैंड। ओके, एक बार हाथ के साथ करते हैं। 1, ओके, देन 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। ओके, बेसिकली हमें अपोजिट हाथ चलाने हैं ऐसे। 5, 6, 7 गो, सॉरी 5, 6, 7 गो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। मेक श्योर ये आपको जरूर आया होगा, तो इसे एक बार म्यूजिक में करके देखते हैं। ओके, लेट्स गो। आई होप कि मेरे इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो तो लाइक कमेंट जरूर कर दीजिए। ओके, तो चलिए मिलते हैं हम अपनी क्लास में, तब तक के लिए